हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग गैलेक्सी M02s फ़ोन में आप लोग मीडिया साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक सैमसंग गैलेक्सी M02s फ़ोन है और इस फ़ोन में जो है आपको मीडिया साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, मतलब आपका जो मीडिया का साउंड है गाइस वो आपको सुनने को नहीं मिल रहा है। अगर आप लोग यहाँ पर से जो है वीडियोज़ वगैरह प्ले कर रहे हो, लेकिन वीडियोस में जो है साउंड आपको सुनने को नहीं मिल रहा है गाइस, या आपका जो म्यूज़िक वगैरह आप लोग प्ले कर रहे हो अपने इस फ़ोन में, लेकिन म्यूज़िक का जो साउंड है वो आपके फ़ोन में नहीं आ रहा है, मतलब आपको मीडिया साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मीडिया साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वॉल्यूम का ऑप्शन आएगा, वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो मीडिया का जो ये वॉल्यूम का जो स्विच है इसको आपको फुल कर देना है। फुल करने से आपका जो मीडिया का साउंड है वो आने लग जाएगा। उसके बाद भी नहीं आ रहा तो आपको फिर से आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा हियरिंग एनहेंसमेंट्स का। तो इस हियरिंग एनहेंसमेंट्स के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही म्यूट ऑल साउंड्स का एक ऑप्शन मिलेगा। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन रहेगा तो आपका मीडिया का साउंड आपको सुनने को नहीं मिलेगा, तो आपको इस ऑप्शन को ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करती आपका मीडिया का जो साउंड है वो सुनने को मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने सैमसंग गैलेक्सी M02s फ़ोन में आप लोग मीडिया साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।